Student, here we learn how to use a mouse. How to use the mouse? A mouse is used by pressing its buttons. Pressing the mouse buttons is called clicking. Dear student, mouse में कितने how many buttons? 2 buttons. Right button and left button. और बीच में क्या होता है? स्क्रॉल व्हील. और जो हम बटन्स को प्रेस करते हैं, व्हेन यू प्रेस द बटन दैट इज कॉल्ड क्लिकिंग. उसको क्या बोलते हैं बच्चों? क्लिकिंग. मीन्स सपोज आप माउस पॉइंटर को माई डॉक्यूमेंट के पास आप लेके जाते हैं और जब आप उस पर क्लिक करते हैं तो उसका जो कलर है ब्लू में कन्वर्ट हो जाता है, मीन्स सेलेक्ट हो जाता है. दैट इज कॉल्ड क्लिकिंग. नाउ लुक हियर. व्हाट टाइप ऑफ साउंड डू यू हियर व्हेन यू टेक अ photograph from a camera? Yes, you are right. यहाँ पर आपको क्या बताया जा रहा है कि जब आप फोटोग्राफ करते हैं, कैमरा को क्लिक करते हैं, तो उसमें एक अलग प्रकार का साउंड जनरेट होता है. वो विच टाइप्स ऑफ साउंड जनरेट होता है? यस, यू आर राइट. ये सही बात है. यू हियर अ क्लिक साउंड. तो जब आप कैमरे में फ़ोटोज़ आप पिक्चर्स लेते हैं, जो साउंड क्रिएट होता है उस साउंड को क्या बोलते हैं कि मतलब आपने फ़ोटोज़ खींचा है, वो क्लिक साउंड होता है. दैट इज़ कॉल्ड क्लिक साउंड. You hear the same sound when you press the buttons of a mouse. इसी तरह से जब आप कंप्यूटर में माउस बटन को क्लिक करते हैं, that time also same sound create, that is called click sound. Now look here. Clicking a mouse helps you to take an action. अभी जो क्लिकिंग जो है माउस, जब आप माउस को क्लिक करते हैं वो क्या हेल्प करता है? हेल्प यू टू टेक अ एक्शन. एक्शन लेने के लिए आपको हेल्प करता है. मीन्स जो भी आप इंस्ट्रक्शन डाल रहे हैं, वॉट एवर यू पुट इनपुट, जो भी आप इंस्ट्रक्शन दे रहे हैं इनपुट डेटा के माध्यम से, वो क्लिकिंग के द्वारा होता है. और उस क्लिकिंग करते समय क्या होता है? जो भी ऑब्जेक्ट है वहाँ पर आपको माउस पॉइंटर को लेके जाना है. माउस का जो पॉइंटर है उसे आप वहाँ तक लेकर जाते हैं. क्लिकिंग अ माउस इज़ ऑफ 2 टाइप्स. अब ये जो क्लिकिंग जो होता है माउस का, इसके कितने प्रकार है? 2 प्रकार है, 2 टाइप्स है. देयर आर, फर्स्ट वन इज द सिंगल क्लिक. नाउ लुक हियर. और सेकेंड वन क्या है बच्चों? डबल क्लिक. ओके, नाउ लुक हियर. कीप इन माइंड सम इम्पॉर्टेंट पॉइंट. ऑलवेज होल्ड योर माउस कीपिंग योर रिस्ट स्ट्रेट. अब यहाँ पर आपको क्या बताया जा रहा है कि हमेशा क्या करना है? माउस को होल्ड करना है. ओके, कीपिंग योर रिस्ट स्ट्रेट. जो आपका रिस्ट है, जब आप पाल्म पूरा एकदम फिट करते हैं माउस के ऊपर, व्हेन यू होल्ड द माउस दैट टाइम
आपका जो रिस्ट है वो किससे टच होना चाहिए? माउस पैड से। किससे? माउस पैड। और ये आपको माइंड में हमेशा ध्यान में रखना है कि माउस पैड से आपका जो रिस्ट है वो टच हो और आपका जो है माउस होल्डिंग जो पोजीशन है वो प्रॉपर होना चाहिए। नाउ लुक हियर, हाउ मेनी टाइप्स क्लिकिंग अ माउस? देयर आर 2 टाइप्स। नाउ लुक हियर, फर्स्ट वन सिंगल क्लिक। लुक हियर, first you see the picture here, mouse pad, and look here, mouse. सिंगल क्लिकिंग किसके द्वारा होता है बच्चों? लेफ़्ट क्लिक। लेफ़्ट क्लिक को ही, लेफ़्ट बटन से हम सिंगल क्लिक करते हैं। जो आपका लेफ़्ट बटन है, लुक हियर, लेफ़्ट बटन पे कौन सा फिंगर है बच्चों? विच फिंगर? इंडेक्स फिंगर। ओके, जेंटली प्रेस एंड रिलीज दी mouse button once without moving the mouse. Gently press and release the mouse button once without moving the mouse. Without moving the mouse. माउस को मूव नहीं करना, आपको जेंटली उसको पकड़ना है। किसे? माउस बटन को। और जो आपका सिंगल क्लिक है, सिंगल क्लिक मीन्स लेफ्ट बटन, वहाँ पर आपको क्या, कौन सा फिंगर रखना है बच्चों? इंडेक्स फिंगर रखना है। लुक हियर इन द पिक्चर, फर्स्ट यू लुक हियर, इंडेक्स फिंगर। ओके, नाउ इट इज जेंटली यूज्ड टू सेलेक्ट एन आइटम ऑन द मॉनिटर। अब मॉनिटर पे बहुत सारे आइकॉन्स रहते हैं, बहुत सारे फाइल्स और फोल्डर्स के आइकॉन्स बने हुए रहते हैं। अगर आपको कोई भी फाइल और फोल्डर को सेलेक्ट करना है तो उस समय आपका जो माउस पॉइंटर है, वो माउस पॉइंटर जो एरो की तरह रहता है, वो कहाँ जाएगा? मूव होके उस ऑब्जेक्ट के पास या फिर उस आइकॉन्स के पास। और फिर आप जब सिंगल क्लिक करेंगे तो वो जो आपका आइकॉन्स है वो क्या हो जाएगा बच्चों? सेलेक्ट हो जाएगा। और जब वो आइकॉन सेलेक्ट होता है तो उसका कलर क्या होता है? चेंज होता है। तो चेंज होने के बाद वो कौन से कलर का? विच कलर? ब्लू कलर। ओके, नाउ लुक हियर, डबल क्लिक। व्हाट इज द डबल क्लिक? डबल क्लिक ये भी क्लिकिंग और माउस का ही एक टाइप से। अब यहाँ देखिए इसमें बच्चों, डबल क्लिक is the action of the mouse where the user quickly clicks the mouse button twice. इसमें क्या होता है बच्चों? डबल क्लिक में यूज़र क्विकली क्या करता है? क्लिक करता है माउस बटन को, लेकिन कितने बार? 2 बार, ट्वाइस, 2 बार क्लिक किया जाता है। दिस मेक्स, नाउ लुक हियर, दिस मेक्स 2 क्लिक साउंड्स। और जब वो डबल 2 बार, ट्वाइस मतलब डबल, 2 बार जब क्लिक होता है तो उसमें 2 बार साउंड क्रिएट होता है, 2 बार क्लिकिंग साउंड आपको सुनाई देगा। इट इज़ यूज्ड टू ओपन एन आइटम ऑन दी मॉनिटर। और जब आप डबल क्लिक करते हैं इमीडिएटली तो क्या होता है बच्चों? जो आपका आइटम्स है वो क्या हो जाता है? ओपन होता है। कहाँ? मॉनिटर पे जो भी आइटम्स है जहाँ आप क्लिक करने जा रहे हैं, इट्स इमीडिएटली 2 बार आपको क्लिक करना है और वो जो आपका फोल्डर है, जो आइटम्स है, वो क्या हो जाएगा बच्चों? ओपन हो जाएगा। नाउ लुक हियर, first you see the picture, what is this? Which color? Green color. What is this? It's a mouse pad. Okay, mouse pad पे ये देखिए बच्चों, mouse and holding position. Look here, डबल क्लिक किसके माध्यम से होगा बच्चों? Which button you press for double click? Which button? Which one?
look here, this one, okay? For double click, 2 बार आपको इमीजिएटली मीन्स क्विकली मतलब फटाफट आपको क्लिक करना है, तब आपका फाइल ओपन होगा। नाउ ड्रैगिंग एंड ड्रॉपिंग। व्हाट इज ड्रैगिंग एंड ड्रॉपिंग? ड्रैगिंग मीन्स क्या होता है बच्चों? ड्रैगिंग मीन्स टू मूव द माउस while holding the left button pressed। ड्रैगिंग मतलब ये होता है कि जो आपका माउस है मूव करेगा while holding the left button, और उसमें क्या है, आपको लेफ्ट बटन को होल्ड करना है, ना कि इमीजिएटली आपको क्लिक करना है, उसको होल्ड करना है। जिस आइटम को या फिर जिस फोल्डर को आपको ड्रैगिंग करना है वहाँ पर आप माउस पॉइंटर लेके जाइए, और जो आपका बटन्स है उसे आप होल्ड करते हुए जहाँ पर भी आपको मूव करना है वहाँ उस माउस पॉइंटर और उस फोल्डर को साथ में लेके जाना है और ड्रैग कर देना है। ओके, नाउ व्हाट इज़ द ड्रॉपिंग? ड्रॉपिंग इज रिलीजिंग द माउस बटन आफ्टर ड्रैगिंग। ड्रॉपिंग मतलब क्या होता है बच्चों? ड्रॉपिंग में क्या होता है कि जो आपका माउस बटन है आप ड्रैगिंग करते हैं, ड्रैगिंग करने के बाद आपको जहाँ पर भी फोल्डर को मूव करना है उस लोकेशन में या फिर उस पाथ पे आप जाके उसे क्या कर देते हैं, ड्रॉप कर देते हैं, वहाँ पर स्टॉप कर देते हैं। और जैसे ही आप स्टॉप करोगे वो जो आपका फोल्डर है वो वहाँ जाके क्या हो जाएगा, मूव हो जाता है। तो इस तरह से आपको माउस को यूज़ करना है। तो फिर से मैं आपको समरी बता रही हूँ बच्चों। लुक हियर, इन द समरी व्हाट यू लर्न, लुक हाउ टू यूज़ माउस। इसके अंदर हमने क्या क्या देखा है बच्चों? जैसे कि मान लीजिए इसमें एग्जाम्पल बहुत अच्छा दिया गया है कि जब आप फोटोग्राफी करते हैं उस समय अगर आप क्लिक करते हैं तो क्लिक साउंड जनरेट होता है। इसी तरह से माउस में भी जब आप क्लिक करते हैं, व्हेन यू क्लिक, तो उस समय आपका जो माउस का जो बटन्स है उसका क्लिकिंग साउंड आपको सुनाई देता है, और उस समय यह आपको पता चलता है कि अब एक्शन होने वाला है। क्यों? क्योंकि आपने कमांड दे दिया है। अभी जो क्लिकिंग है, क्लिकिंग माउस, इसके कितने प्रकार है बच्चों? 2 प्रकार है, 2 टाइप्स है। फर्स्ट वन इज़ द सिंगल क्लिकिंग एंड सेकेंड वन इज़ द डबल क्लिकिंग। सिंगल क्लिकिंग, व्हाट इज सिंगल क्लिकिंग? सिंगल क्लिकिंग में क्या होता है बच्चों कि आप जो है बटन्स को क्या करते हैं, बटन को आप लेके जाते हैं जो भी फोल्डर के पास आपको सिंगल क्लिक करना है, वहाँ पर ले जाने के बाद आप स्मूथली मतलब विदाउट मूविंग द माउस आप जेंटली क्या करते हैं, वहाँ पर क्लिक करते हैं। जैसे ही आप वहाँ पे क्लिक करते हैं तो क्या हो जाता है बच्चों, आइटम सेलेक्ट हो जाता है। और जब आइटम सेलेक्ट होता है तो उसका कलर ब्लू हो जाता है। एक्चुअली नॉर्मली आप जो भी कलर सेटिंग में डालोगे वो कलर का हो जाएगा, लेकिन ज़्यादातर लोग ब्लू यूज़ करते हैं, तो जो वो फोल्डर है उसका कलर ब्लू में चेंजेस हो जाता है। जैसे ही ब्लू में चेंज हो गया मतलब क्या, आपका जो आइटम है वो क्या हो गया बच्चों, सेलेक्ट हो गया है। नाउ व्हाट इज़ अ डबल क्लिक? लुक हियर, डबल क्लिक में हमने क्या देखा है बच्चों कि इसमें आपको क्विकली फटाफट 2 बार क्लिक करना रहता है। कितने बार? 2 बार, ट्वाइस, 2 बार आपको क्लिक करना है, और इससे क्या होता है, साउंड जनरेट होता है, जो कि साउंड 2 बार आपको सुनाई देता है। दोज आर यूजिंग द कंप्यूटर। ओके, इट इज़ यूज टू ओपन एन आइटम ऑन अ मॉनिटर। और ये मॉनिटर पे जैसे आप डबल क्लिक करते हैं कोई भी फोल्डर के पास तो इमीजिएटली वो फोल्डर क्या होता है बच्चों, ओपन हो जाता है। नाउ लुक हियर अबाउट ड्रैगिंग। ड्रैगिंग मतलब क्या होता है? ड्रैगिंग मतलब जैसे कि मान लीजिए मुझे एक फोल्डर है, डेस्कटॉप पे है, और उसे मुझे मूव करके माई कंप्यूटर में लेके जाना है, राइट? तो उसको मैं मूव करूँगी फोल्डर को, तो व्हेन आई मूव द फोल्डर, तो पहले मुझे क्या करना पड़ेगा, उसे सेलेक्ट करना होगा। और जो मेरा जब मैं सेलेक्ट करती हूँ तो उसके बाद मुझे लेफ़्ट बटन जो है
लेफ़्ट बटन को दबाए रखना है, उसको होल्ड करना है, होल्ड करके फिर उसको ड्रैग करना है, और ड्रैग करके मुझे जहाँ पर भी उस फोल्डर को मूव करना है, जिस लोकेशन में मुझे मूव करना है उस लोकेशन में जाके मुझे क्या कर देना है बच्चों, ड्रॉप कर देना है। क्या करना है, ड्रॉपिंग कर देना है, मतलब वहाँ पर ले जाके बटन को क्या कर देना है, छोड़ देना है। ओके, होल्ड करना, स्टॉप कर देना। जब आप होल्ड करना स्टॉप कर दोगे तो वो वहाँ पे जाके क्या हो जाएगा, ड्रॉपिंग हो जाएगा, मीन्स वहाँ पर जाके मूव हो जाता है वो फोल्डर। तो इस तरह से बच्चों हमने यहाँ पर माउस को किस तरह से यूज़ करते हैं, उसके कितने प्रकार हैं, क्लिकिंग के कितने टाइप से, ये सब हमने इसमें अध्ययन किया है। थैंक्स टू वॉच दिस।